अस्सलाम वालेकुम माय फ्रेंड्स, कैसे हो। मेरा नाम है खालिद और आप देख रहे हैं टेक्निकल पाकिस्तान। आज मैं फिर से न्यू वीडियो के साथ आज मैं आपको बताऊंगा आप कोई भी MP3 का जो सॉन्ग होता है उसकी रिंगटोन कैसे बनाएं। आज मैं यही बताऊंगा। उनसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो और उसमें साथ में बेल आइकन आएगा, उस पर भी प्रेस करना ज़रूर ताकि मैं न्यू वीडियो अपलोड करता रहूँ, आप तक नोटिफिकेशन आती रहे। आइए फ्रेंड, चलते हैं वीडियो की तरफ। वो ये पे इसको ऑन करें। यहाँ पे कट वीडियो, कट आइडियो पे क्लिक करता हूँ। ऐड आ गई, सॉरी फ्रेंड। अभी कोई भी कलाम चल फ्रेंड, आवाज़ नहीं आ रही होगी आपके पास। इस छोड़ फिक्र दुनिया की, चल मदीने चलते हैं। छोड़ फिक्र ये देखो, सही पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे नाम मैं खालिद रख देता हूँ। यहाँ पे ओपन करते हैं। मुस्तफा गुलामों की किस्मत बदलते हैं। देखा फ्रेंड, आप वीडियो का भी कोई भी सॉन्ग कट कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन का नाम है MP कटर। ये प्ले स्टोर पर भी मौजूद है, मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए प्ले स्टोर पे, यहाँ पे सर्च करेंगे MP3 कटर। यहाँ पे ये देखो फ्रेंड, आ गई। इसको ओपन करें। इसकी 1 मिलियन डाउनलोड और 4.4 की रेटिंग है, जो काफ़ी अच्छी है। इसकी इमेज भी आप देख सकते हो, ये काफ़ी अच्छी लगी मुझे। मैंने कहा मैंने दोस्तों से शेयर कर दूं। और आप प्ले स्टोर से नहीं निकालना चाहते तो मैं वीडियो के नीचे भी इसकी ऐप की लिंक दे दूंगा। आज के लिए फ्रेंड इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक करना और इस वीडियो को शेयर भी लाजमी करना फ्रेंड। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।